तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपके भी बूफर या तो होम थिएटर में साउंड का इशू हो रहा है, जैसे कि बूफर का इशू हो रहा है, बैस का इशू हो रहा है या साउंड कम कम आ रहा है, तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। मुझे भी सेम ही प्रॉब्लम हो रहा है, तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे रिपेयर कर सकेंगे हम। तो सबसे पहले तो इसका जो पीछे है, इसका जो सारे नट को खोलना है। मैंने थोड़ा थोड़ा खोल रखा है ताकि वीडियो कम लंबी बने। ओके, तो आप भी अपने अकॉर्डिंग जो है खोल लीजिए पीछे के साइड। यहाँ देख पा रहे होंगे, यहाँ पे स्पीकर का प्लग है और साथ ही साथ जो इनपुट का भी जो प्लग है वो दोनों मैंने निकाल रखा है। ओके, इसका सारे यहाँ पे नट को मैं अभी ओपन करूँगा। तो देख सकते हैं ये मैंने पूरा नट खोल लिया, एक और बचा हुआ है जिसकी वजह से ये बाहर नहीं निकलेगा। तो पहले इसको भी खोल लेते हैं। ये देखिए मैंने सारा नट खोल लिया है, अभी सारा नट यहाँ पे आ गया है। ओके, अभी तो इसे मैं बाहर निकालूंगा पहले। ये देखिए, आपको बहुत ही आराम से ये निकालना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा हड़बड़ी करोगे या ज़्यादा स्पीड करने की कोशिश करोगे तो इसमें जो किट है वो टूट सकता है, डैमेज हो सकता है। ओके, तो आप यहाँ देख पा रहे होगे, यहाँ पे देख पा रहे होगे, यहाँ पे किट है, जनरल किट है और यहाँ पे सारे इसके प्लग लगे हुए हैं। तो अगर आप चेक कर सकोगे यहाँ से, तो जनरली सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि इस बॉक्स के अंदर रहता क्या क्या है। अगर आप देख पा रहे होगे अंदर, तो इसके अंदर एक स्पीकर रहता है जो कि पीछे के साइड से लगा हुआ होता है, ताकि उसका जो बूफर है, जो साउंड है, उसका जो वैक्यूम बने वो इससे बाहर आ सके। ओके, और उस स्पीकर के ठीक पीछे वो आगे का 3 बटन होता है, जो कि ये 3 बटन होता है वॉल्यूम कंट्रोलर, जिसमें एक पावर का बटन है, एक ट्रिबल का है और एक बैस का है। ये इससे बैस कंट्रोल होता है। अगर आपको बैस प्रॉब्लम हो रहा है तो आपका इसी बटन में प्रॉब्लम है। ओके, तो यहाँ आप देख पा रहे होगे, इसमें जो मेन चीज़ है वो स्पीकर है, एक ट्रांसफार्मर है जो कि अंदर लगा हुआ है और एक किट है और यहाँ पे स्विच पैनल है। ओके, तो अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, ये जो प्लग लगा हुआ है ना, इस पर आप इसको यहाँ से कैमरे में दिख रहा होगा, ये जो प्लग है आपको इसको पहले बाहर निकाल लेना है। ओके, और एक और यहाँ पे प्लग होगा, इसे भी बाहर निकाल लेना है। और 2 और मुख्यतः प्लग हैं जो कि इधर की ओर लगे हुए हैं। जो मेन 3 प्लग लगे हुए हैं वो इधर लगे हुए हैं। ओके, इन प्लग को जो है बाहर निकाल सकते हो। ये मैंने प्लग को बाहर निकाल दिया। ओके, आप भी सारे प्लग को एक बार निकाल करके चेक कर ले, कोई भी वायर कटा हुआ या टूटा हुआ तो नहीं है, क्योंकि अगर कोई भी वायर कटा हुआ होगा, टूटा हुआ होगा, तो वो आपका नहीं चलेगा। ओके, तो प्लग को आप डेफिनेटली निकाल के आपको चेक करना है। और उसके बाद इस प्लग को निकालने के बाद जिस जगह से आपने निकाला है उसको उसी जगह पे लगा देना है वापस से। जैसे कि मैं इसे यहाँ से निकाला हूँ, तो मैं इसे वापस से दोबारा से यहाँ पे लगा दूँगा। और आपको थोड़ा साफ़ कर लेना है। अगर किसी ब्रश की सहायता से आप थोड़ा सा इसके पिन को रगड़ना चाहते हो, इस पिन को, तो आप पिन को रगड़ने के बाद ही इसको लगाएं। मेरा इससे रिलेटेड इशू नहीं, इसलिए मैं अभी पिन को नहीं रगड़ रहा हूँ, बट आप इसे चेक कर सकते हैं कि आपका प्रॉपर प्लग है या नहीं है। तो इस मदरबोर्ड में और भी आप कई सारी चीज़ें हैं, जैसे आप देख सकते हैं ये एक मेन प्लग है जो कि स्पीकर का प्लग है। इसको भी आप चेक कर सकते हो कि आपका प्रॉपर कनेक्टेड है या नहीं, कहीं कोई तार तो नहीं छूट गया है, क्योंकि अगर माइनर सा कोई भी एक डिफरेंशिएट होगा तो फिर आपका जो काम स्पीकर काम नहीं करेगा। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, और इससे जुड़ी अगर कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं मुझे। ओके, तो अभी फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। और इसमें जो आगे का 3 बटन है, अगर आपको बैस का प्रॉब्लम हो रहा है तो इस स्विच का प्रॉब्लम हो सकता है, तो आप किसी टेक्नीशियन से जाके दिखा सकते हैं और इसे चेक भी करा सकते हैं। ये बस ऐसे ही दिया हुआ रहता है, क्योंकि इसमें जो स्पीकर देखा आपने, उसका जो साउंड आता है, साउंड का वैक्यूम आता है, वो वैक्यूम जो इससे बाहर आ सके, और इसका जनरली वैसा कोई काम है नहीं। ओके, तो कमेंट में बताइए ये वीडियो कैसा लगा, और कोई और अगर प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो उसको भी कमेंट में बताएं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।